टायर आपके लिए लेकर आया है सबसे ज़्यादा वारंटी 12 साल। किसी भी एसी के अंदर 12 साल की वारंटी नहीं है। कंप्रेसर दे रहा है 12 साल की वारंटी, 5 साल कंप्लीट वारंटी दे रहा है और 5 साल की एक्सचेंज वारंटी फ्री दे रहा है। दोबारा से हमने वोल्टास भर दिया है। भाइयों जल्दी आइए, जल्दी लूट के जाइए। पहले था 26,500 रुपये में, 500 रुपये और डिस्काउंट कर दिया है। अभी तक आपने 200-300 लीटर की फ्रिज इजीली देखे हैं। 600 लीटर का फ्रिज है ये, बहुत ही अच्छे रेटों में दे रहा हूँ। मार्केट के अंदर आपको सिर्फ 1 साल की वारंटी मिलती है। ये आप कूलर मैं लेकर आया हूँ 5 साल की वारंटी के साथ। एक्सटेंस की सर्विस इतनी बढ़िया थी, मुझे नहीं पता था। अब मैं बेचने लगा हूँ जब से मुझे एहसास हुआ है कि इसकी सर्विस बहुत बेहतरीन है। 5 साल कंप्लीट वारंटी है, 10 साल कंप्रेसर की वारंटी। जल्दी आइए जल्दी। और मैंने आपको इसकी मजबूती दिखाई है। आज इसकी हवा दिखाने जा रहा हूँ मैं आपको, कितनी बेहतरीन हवा है आप देख सकते हैं। भाई ये देखिए यहाँ चल रहा है और वेयर हाउस के कोने तक पूरा का पूरा हवा यहाँ का महसूस होता है सर। देखिए भाई बहुत बढ़िया, ये देखिए प्रॉपर भाई बढ़िया एयर आने वाली है। देखिए सर, ये लगातार ऑलरेडी माल निकल रहा है। अच्छा। ये जा रहा है अलकनंदा मार्केट के लिए। क्या बात है भाई। कंटिन्यू डिलीवरी रहती है। सर कैसे लगे आपको मेरे रेट वगैरह? भाई को काफ़ी टाइम से जानते हैं, कम से कम 5-7 साल हो गए भाई को जानते हुए। रेट भी बहुत अच्छे हैं, बहुत मतलब भाइयों के लिए एक जो होता है ना बिल्कुल ही वो, और भाई बहुत अच्छे दे रहे हैं। जो भी मेरे प्यारे भाई हैं सभी आकर के यहाँ विजिट करें, देखें। रेट भी बहुत अच्छे मिलेंगे भाई। ये शोरूम देख के हमें बहुत अच्छा लगा हमें, इसलिए। और रेट वगैरह आपको कैसे लगे? रेट भी बहुत सब जगह से रेट अच्छा है। हमारे पास कस्टमर आए हुए हैं गौतमपुरी से। क्या लेने आए हैं मैम आप? वोल्टास का एसी लेने आए हैं। आपको कैसा लगा हमारे पास आके? बहुत अच्छा, फर्स्ट टाइम आई हूँ। बहुत रेट वगैरह अच्छा है। आपको रेट कैसे लगे हमारे? बहुत अच्छे। अरे यूट्यूब के द्वारा आए हैं तो मैं चाहूँगा एक इनको मैम को ये देना। और ये देखिए, आपने देखा होगा गिफ्ट लोगों को देते हुए, जो गिफ्ट देते हैं कभी मैडम गिफ्ट की गारंटी मिलती है? नहीं। गिफ्ट के जो सामान मिलता है उसकी कोई गारंटी तो नहीं मिलती। इसकी 1 साल की गारंटी है। इसकी कीमत 1600 रुपये है, पर गारंटी 1 साल है। 1 साल में ये खराब होता है तो मैं आपको बदल के नया पीस दूंगा। बिल्कुल आप आइए, यहाँ पे बेस्ट दुकान है, बहुत सारी चीज़ें हैं, हर तरह की क्वालिटी मिल जाएगी आपको और अच्छे प्राइस भी हैं। तो आज दोबारा से आपको एक इलेक्ट्रॉनिक एक ऐसे वेयर हाउस में लेकर आ चुका हूँ। स्टॉक चेकआउट करें पहले तो सारे ही ब्रांड के आपको एसीओ पे ऐसा डील आपको कहीं नहीं मिलने वाला। जो ब्रांड ढूंढेंगे वो मिलेगा, चाहे हायर हो, हिटाची हो, वोल्टास हो या आपका एलजी हो, गोदरेज, जो सारे मिलने वाले और देने वाले डील आपको सर यहाँ पे। कैसे सर? बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। क्या बात है। तो काफी टाइम हमने सर की वीडियो बनाई है। हर वीडियो में लोगों ने इतना प्यार दिखाया है कि हम मजबूर हो चुके हैं कि बार बार आए सर के पास और बार बार एक नई डील लेकर आए आपके लिए। आपकी बार लोगों का इतना प्यार मिला है और मैं कहूँगा दुकानदार भाइयों का बहुत प्यार मिला है। सबसे बड़ी बात तो देखने को ये मिली है कि मैंने देखा कि मेरे स्टोर के साथ साथ कई दुकानदारों को नए रोजगार मिले हैं। क्या बात है भाई। उन्होंने कई दुकानें नई खोली हैं और टोटल माल मुझसे ले रहे हैं और मैं भी उनके साथ जितना ऑपरेट कर पा रहा हूं जी वो कराने की कोशिश कर रहा हूं। मैं चाहता हूं कि सारे भाई और आगे आएँ, नई नई दुकानें खोलें, हमसे मिलें। हम जो उनके लिए कर सकते हैं वो जरूर करेंगे। क्या बात है भाई। तो भाई इस बार डील बहुत बढ़िया मिलने वाली है। हर बार सर डील देते हैं और डील को देखते हैं भाई दूर दूर से कस्टमर यहाँ पे आते हैं भाई, बहुत दूर दूर से आते हैं। और अभी हमें थोड़ा सा होल्ड किया 10 मिनट का कि हम वीडियो आप लोगों के लिए बना सके कि डील क्या है यहाँ पे भाई। हर एक ब्रांड का स्टॉक कितना है यहाँ पे और आपको प्राइस क्या मिल रहा है यहाँ पे। हर बार सर देते हैं प्राइस जो कि पूरे दिल्ली एनसीआर को बीट कर देता है। तो इस बार भी कुछ ऐसे ही रहने वाला है सर? बहुत बहुत बढ़िया रहने वाला है। लास्ट टाइम मैंने आपको 26,500 रुपए में ये दिया था वोल्टास। हाँ जी बिल्कुल दिया था। ठीक है, दिया था जी, आपको बहुत अच्छी तरह से याद होगा। बिल्कुल याद हो। इस बार रेट और बढ़ चुके हैं। बढ़ चुके हैं ना। हाँ। मैं आपको 26,000 रुपए में देने वाला हूँ। 500 कम कर दिया आपने। 500 कम कर दिया। वो मार्केट बढ़ा रही है, 1000 रुपए सबसे बड़ी बात, वोल्टास गोल्ड मॉडल 5100 कूलिंग के साथ मैं नहीं सोचता मार्केट में इस रेट में कहीं पे भी माल मिलने वाला है आज की डेट में। जी हर जगह माल के रेट बढ़ रहे हैं, पर मैंने अपने क्लाइंटों के लिए, जो भी इस चैनल को सब्सक्राइब करके आता है उसके लिए ये 500 रुपए का अलग से डिस्काउंट रहेगा। क्या बात है। मतलब आपको 26,500 नहीं, केवल 26,000 का ही मिल रहा है। बिल्कुल बिल्कुल। बस कमेंट कर देना एक प्यारा सा भाई, जहाँ पे आज हम आए हुए साई एंटरप्राइजेस। साई एंटरप्राइजेस, एक बार कमेंट कर देना साई एंटरप्राइज के नाम से। बाकी आप देख चेकआउट किए, सारे हमारे सील्ड पैक है। सारा सील्ड पैक है, पत्ती पैक माल है सारा का सारा। टोटल आप ये देख रहे हैं, टोटल इधर देखिए आप, ये सारा का सारा आपको पत्ती पैक माल मिलेगा। टोटल पत्ती पैक माल है, कंपनी वारंटी के साथ है हमारा पूरी। अच्छा आपको 2-3 चीजें बता देता हूँ जो कस्टमर कई बार कंफ्यूज हो जाते हैं। एक तो मेरा जो भी माल है जीएसटी के साथ है। अच्छा, पक्के बिल के साथ आपको मिलेगा। ये कंफ्यूजन बिल्कुल भी ना करें। दूसरी बात, हमेशा मेरा माल जो है वो सील पैक मिलेगा, क्योंकि कई कस्टमर सोचते हैं कि इतना सस्ता मिल रहा है तो किस वजह से मिल रहा है। ऐसा नहीं है ना।
ओपन बॉक्स नहीं है जी। बिल्कुल सील पैक माल मिलेगा, सब कुछ मिलेगा आपको, गारंटी वारंटी सब कंपनी से मिलेगी और जीएसटी के साथ मिलेगा। कहीं कुछ नहीं है। सिर्फ फर्क क्या होता है मैं आज खुल के ही बता देता हूँ कि मेरे रेट में और उनके रेटों में डिफरेंस क्यों आता है। वो डिफरेंस का कारण ये है कि मैं डायरेक्ट कंपनी से माल लेता हूँ और डायरेक्ट कस्टमर को देता हूँ। बीच के जो सप्लायर है उनको हटा दिया है, तो ऑलरेडी कस्टमर को सस्ता मिलेगा। क्या बात है। तो आप एक क्या फायदा मिलता है, यही फायदा मिलता है डायरेक्ट एक डीलर से लेने का कि भाई डायरेक्ट कंपनी से सर के पास आ गया, आपके पास एंड यूजर तक पहुंचता है ना सर। बिल्कुल। तो रेट आपकी ऑलरेडी डाउन हो जाते हो, क्वालिटी वही कंपनी पैक वारंटी वाला माल जीएसटी बिल के साथ मिलेगा। बिल्कुल बिल्कुल पक्का माल मिलेगा। कितने टन के अंदर एसी है? 1.5 टन मिलेगा, 1 टन मिलेगा, 2 टन मिलेगा, 2.5 टन मिलेगा आपको, सारे एसी मिलेंगे। पूरा वेयर हाउस टूर करके हम दिखाने वाले, एक एक ब्रांड दिखाएंगे आपको। तो इससे पहले हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं। अभी मैं आपको एक देखिए माल भी जा रहा है। कहाँ जा रहा है सर माल? ये माल मेरा जा रहा है ऑलरेडी। कहाँ पे जा रहा है भाई? गौतमपुरी। मतलब मैं देख पा रहा हूँ, मैं पिछले 15 मिनट से यहाँ पे, 15 मिनट में कम से कम भी तो ये एक मैडम आई हुई है हमारे पास, 8 से 9 एसी निकल बिल्कुल ज्यादा ही निकल चुके हैं। पूरे दिन में कितने निकल जाते होंगे सर इतना डील? मेरे पास 140 से 150 एसी का डेली का है। डेली का भाई मतलब ये देखो, ये सिर्फ आपको एसी का बता रहा हूँ, फ्रिज का और उसका सबका अलग अलग है। अलग है। यानी कि आप देख पा रहे हो कस्टमरों को कितना प्यार आ रहा है, और प्यार इसी वजह से आ रहा है कि रेट अच्छी मिल रही है आपको, क्वालिटी अच्छी मिल रही है ना। तो स्टार्ट करें वीडियो कब? सबसे पहले कौन सा ब्रांड दिखाएंगे आज? मैं आज दिखाऊंगा आपको हाइसेंस। वाओ, 5 साल यूनिट जी, सील पैक है और कंप्लीट वारंटी है इसकी भी 5 साल की, और 10 साल कंप्रेसर की वारंटी है। 10 साल कंप्रेसर वारंटी। बहुत ही सस्ते रेटों में देने वाला हूँ, बहुत ही सस्ते रेटों में, सिर्फ 22,000 रुपए में दूंगा। 22,000 में हाइसेंस का 5 साल कंप्लीट वारंटी के साथ। क्या बात है ये? हाँ जी ठीक है। तो ये डील मिलने वाला है, 5 साल वारंटी के साथ मिलने वाला है, कंप्रेसर की रहने वाली है, सारी वारंटी कंप्लीट रहने वाली है। और ये डेटन के अंदर है, डेटन के अंदर स्प्लिट एसी हमारा, स्प्लिट एसी है, स्प्लिट एसी रहने वाला है। ये आपको गोदरेज मिलेगा, ये आपको मिलेगा मात्र 24,000 रुपए में। 24,000 रुपए में? इसकी भी कंप्लीट वारंटी है, गैस की वारंटी है 5 साल की। अच्छा, सील्ड पैक रहने वाला, सील्ड पैक रहने वाला है, पत्ती पैक माल है ये भी, ठीक है। अच्छा। 5 साल इसकी कंप्लीट गैस की वारंटी मिलेगी आपको, 10 साल कंप्रेसर की वारंटी मिलेगी। तो ये भी आपको सिर्फ 24,000 रुपए में मिलेगा मात्र। लास्ट टाइम आपको 24,500 में दिया था, ये भी आपको जो चैनल करके आएगा उसको 500 रुपए का डिस्काउंट। अच्छा, कितने स्टार में हमारा ये? 3 स्टार में है सर। 3 स्टार के एसी तो मार्केट में 27-28,000। मैं वही चीज आपको बताना चाह रहा हूँ। क्या बात है भाई। ये आपको मिलेगा, और 5 स्टार चाहिए 5 स्टार मिलेंगे आपको। जो वैरायटी चाहिए ऑलरेडी सारी वैरायटी हमारे पास अवेलेबल है जी। तो जो जितने भी सारे आपको रेट बताए जा रहे हैं, सब कुछ बताया जा रहा है। आपको LG चाहिए LG मिलेगा, सैमसंग चाहिए सैमसंग मिलेगा, हिताची चाहिए हिताची मिलेगा, डाइकन चाहिए डाइकन मिलेगा। जो ब्रांड आप मांगो सारे अंडर एक्सचेंज के रेट है ना, सारे अंडर एक्सचेंज के अंदर मिलेंगे। ठीक है भाई, सारे अंडर एक्सचेंज रहने वाला है। पुराना लाओ, नया ले जाओ। ये देखो आपको हिताची लगा हुआ है पूरा का पूरा। ये अच्छा, हिताची की भी रेंज है। ये हमारा कौन सा है? ये विंडो है? विंडो मिलेगा, स्पीड मिलेगा आपको, और आपको डाइकन के अंदर स्पीड मिलेगा, हायर के अंदर मिलेगा। हायर कंप्लीट वारंटी दे रही है 5 साल की, और 12 साल की कंप्रेसर की वारंटी। क्या 12 साल की कंप्रेसर वारंटी? जहाँ कंपनी 5 साल की देती है, 12 साल। एक बार वोल्टास की डील देंगे सर? क्या वोल्टास बहुत अच्छे रेटों में दे रहा हूँ। विंडो को भी मैं इसको मात्र दे रहा हूँ 22,000 रुपए में। 22,000 रुपए में विंडो आपके सामने लगा हुआ है, 22,000 रुपए में। और 2026 का माल है ये सारा, लेटेस्ट है, बिल्कुल लेटेस्ट माल, लेटेस्ट सीरीज के साथ रहने वाला है। आपको कंपनी वारंटी मिलने वाली है, जीएसटी बिल मिलने वाला है। तो भाई डील ग्रैब जरूर करें, एक बार विजिट जरूर करें। एड्रेस लोकेशन की तो हमने बात ही नहीं करी सर। आज आपको फिर बताने वाला हूँ। तुगलकाबाद मेट्रो स्टेशन पे आप उतरेंगे, अगर मेट्रो से आते हैं तो फिर बिल्कुल वहाँ से कोई भी रिक्शे वाला आप ले सकते हैं, जो आपको पुल प्रहलादपुर 60 फीटे रोड पे उतारेगा। अच्छा, ठीक है। उतरने के बाद ऊपर बैंक है अपना मिथुट बैंक, बैंक के नीचे हमारा स्टोर है। बड़ा इजीली आ सकते हैं। ये हिताची का स्टॉक लगा हुआ है सर। ये हिताची मिलने वाला है, ये भी आपको बहुत कम रेटों में मिलने वाला है। स्पीड है ये, इसका 5 स्टार चाहिए तो 5 भी मिलेगा, 3 चाहिए तो 3 भी मिलेगा, मिलने वाला है। सारा अवेलेबल है। ओके, सारे। और आप आगे आइए, मैं और दिखा देता हूँ आपको। अच्छा, हिताची की रेंज यहाँ पे देख लिया। ये देखो आपको हायर की रेंज मिल जाएगी मेरे पास। अच्छा, हायर की भी भाई सील्ड पैक यूनिट, ठीक है सारा। ये देखो सारा सील्ड पैक माल है, हायर का आपको मिल जाएगा पूरा वेयर हाउस। और मैं सुना है सर के पास, और आपको लास्ट पहली वीडियो में दिखाया भी था सर की 5 से 6 वेयर हाउस भी दिखाए थे मैंने आपको, है ना। पूरा का पूरा आपको हायर मिलने वाला है। ये देखिए आप, ये पूरा ही हायर लगा हुआ है, हायर के यूनिट, ये टोटल हायर। ओके, सारे यूनिट लगे हुए हैं। ये आपको देखो यहाँ पर सीरीज है। इनके सीरियल नंबर किधर होते हैं सर? एक बार दिखाइए। ये रे सीरियल नंबर, लोग सीरियल नंबर भी मांगते हुए हैं ना। सीरियल नंबर ये देखिए सीरियल नंबर है। तो भाई अगर आपको फिर भी कुछ होता है तो कॉल करके सीरियल नंबर मंगवा सकते हैं। बिल्कुल सबके मिलेंगे, आप चेक कीजिए। ये आपको LG के फ्रिज लगे हुए हैं ऑलरेडी। अच्छा, फ्रिज के भी भाई कंप्लीट सील पैक जो भी निकल रहे थे अभी हमारे डिलीवरी के लिए ना। ये हायर के लगे हुए हैं आपके सामने। ये वोल्टास लगा हुआ है, ये LG लगा हुआ है,
ये LG की वॉशिंग मशीन्स लगी हुई हैं। अच्छा अच्छा, वॉशिंग मशीन भी है, ठीक है मतलब ना? इलेक्ट्रॉनिक का सारा सामान है क्या सर हमारे पास? टोटल सामान मिलेगा अच्छा, आपको। स्पीकर भी हमारे पास ये हमें LED है अकीवा की, जो लास्ट टाइम भी मैंने प्रमोट की थी। बहुत बढ़िया डील हाँ, दी थी इसमें आपने। बहुत। अब मैं आपको मतलब बताने लोकल जा के रेट पे आप original दे रहे हो? 32 इंची की LED मैं मात्र 9,500 रुपए में देने जा रहा हूँ, कंपनी का क्या बात 2 है। साल वारंटी के साथ। लोकल के रेट पे ओरिजिनल मिल रहा है आपको, और क्या Original चाहिए? मिल रहा है, यहाँ 2 साल देखिए वारंटी स्पीकर के की साथ। रेंज भी अवेलेबल है आपको। यहाँ पे आप देख पा रहे हैं हायर की वॉशिंग मशीन अवेलेबल है। ये LG के पूरे के पूरे ये पूरी की हमारा- पूरी वॉशिंग washing मशीन machine ये भी हमारा जी जी washing जी, machine जी। ये available ऑटोमेटिक मशीन है सारी। अरे वाह, ठीक है। वोटिंग और ये देखो गोदरेज के यहाँ भी स्टॉक लगा हुआ है। जी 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 जी। हाइसेंस यहाँ भी लगा हुआ हाइसेंस है। लगा हुआ है। ये आपका पूरा डेकन लगा हुआ है यहाँ पर। डेकिन भाई, डेकिन तो यहाँ भी देखा आपने, डेकिन आपको मैं पीछे पीछे भी दिखाने लगा वाला हुआ हूँ। था। वहाँ ये पे भी हिताची दिखाएंगे। आगे भी दिखाया था आपको, पीछे भी पूरा स्टॉक लगा हुआ है मतलब हिताची। स्टॉक की कोई कमी नहीं रहने नहीं, वाली है। बिल्कुल जितना भी चाहिए नहीं उतना रहने एसी वाला। मिलेगा, है ना? जितना यहाँ देखिए, तो इधर वर्लपूल मिल जाए आपको, डाइकिन के यहाँ पे एसी लगे हुए हैं, वोल्टास LED भी अगेन देखिए, अकीवा कौन से साइज अच्छा, अब मैं आपको एक बहुत बढ़िया डील देने वाला हूँ सर, बताइए। कस्टमरों के लिए। ये आपको LED है 55 इंच 55 इंच की, के अंदर ठीक है। ये मात्र मैं 30,000 रुपए में देने जा रहा हूँ। 30,000 में 55 इंच का 55 स्मार्ट इंच। गूगल टीवी। कोई एक्सचेंज नहीं, कोई कुछ नहीं। क्या बात है, 30,000 रुपए लाओ और एसी अपने घर ले जाओ। बिल्कुल। वो भी देखो पत्ती पैक माल पत्ती रहने पैक वाला माल भाई, ये मिलेगा। देखिए। कंपनी की टेपिंग पे में। लगी हुई है ना जी। प्रॉपर, तो इस तरीके से रहने वाला है। वोल्टास के अगेन मिल जाएगा। वोल्टास में कितने कितने टन के हमारे पास अवेलेबल? 1.5 टन है, 2 टन है, 1 टन है, सारे मिल जाएंगे। सारे मिल जाएंगे। डाइकिन देखिए, डाइकिन आपको मिल जाएगा। 1 टन का भी मिल जाएगा, मार्केट में जबकि अवेलेबल नहीं है। नहीं 1 टन का, 1.5 टन तो मिनिमम है, ये 1.5 टन 2 टन। 1 टन आपको मिल जाएगा, 1.5 टन मिल जाएगा, 2 टन मिल जाएगा। डाइकिन तीनों में मिल भी जाएगा हमारे available है। पास। ये लगा हुआ है, ये भी ये डाइकिन लगा हुआ है यहाँ outdoor का है ना? पर। ये फिर वोल्टास लगा हुआ है सारा का सारा। और ये सैमसंग के फ्रिजेस लगे हुए हैं, जो मैंने लास्ट टाइम डील दी थी उससे बहुत ज्यादा सेल बढ़ी है मेरी सैमसंग के फ्रिजेस की। बहुत सस्ते रेटों में दिया था, तो कई क्लाइंटों को तो कहना था कि क्या माल ओरिजिनल है या नहीं है। आप फिर दिखा सकते हैं, पत्ती पैक माल है ये। पत्ती पैक माल है जी। ये पूरा serial number के सब साथ है। कुछ है। बिल्कुल। तो आप चेकआउट कर सकते हैं, पत्ती पैक माल मिलेगा, कंपनी टेपिंग के साथ मिलने वाला है। तो ये हमारा अभी ये तक आपने डील दिया, आपको हिटाची के ऊपर दिया, वोल्टास पे दिया। हिटाची का क्या रेट दिया सर आपने? 22,000 रुपए। हिताची का मैंने जो रेट दिया है, विंडो का रेट दिया है अभी मैंने 1 टन का 20,000 रुपए में। 20,000 रुपए में। बिल्कुल क्या बिल्कुल बात है भाई, देखिए 20,000 रुपए के अंदर आपको मिलने वाला है। 1 टन का हिटाची आपको मिलने वाला है। बिल्कुल, हिटाची में आपका 1.5 टन भी मिल जाएगा, स्प्लिट भी मिल जाएगा। 1.5 टन स्पीड भी मिल जाएगा, 1.5 टन विंडो भी मिल जाएगा, 2 टन भी मिल जाएगा। सारा माल अभी अवेलेबल है। ये क्या हमारा सैमसंग है? ये सैमसंग के है सारा, ठीक है टोटल भाई, माल सैमसंग है। washing सैमसंग machine के फ्रिज है फ्रिजेस है जी। भाई, फ्रिज मिल जाएगा। यहाँ पे हायर के लगे हुए हैं। हायर में क्या रेट दिया आपने सर? हायर का बहुत ही अच्छा रेट दे रखा है इस टाइम मैंने, मात्र 28,500 रुपए में अंडर एक्सचेंज में दे रखा है, 5 साल वारंटी के साथ। 5 साल वारंटी के साथ गैस की भी। 28,500 रुपए में। और एक चीज और बता देता हूँ, इसमें अगर कोई भी पार्ट्स खराब होता है उसकी भी गारंटी है। पार्ट्स पाँच की वारंटी है 5 साल तक। क्या बात है भाई। और 12 साल कंप्रेसर की वारंटी है। ओहो, और हैवी ड्यूटी में चाहिए तो भाई BPL आपके लिए आया हुआ है। BPL भी मिल जाएगा आपको। ये पीछे फिर LG आपके पूरा स्टॉक लगा हुआ है LG का। LG के रेफ्रिजरेटर्स लगे जी हुए जी हैं। जी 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 ब्लू स्टार भी अवेलेबल है। बिल्कुल बिल्कुल, सारा है सर। माल की मिल कोई जाएगा। भी कमी नहीं है, जो आपको चाहिए वो सब चीजें अवेलेबल है। तो भाई कूलर की रेंज भी आ चुकी है सर हमारे पास। हाँ जी, हर बार मैंने आपको दिखाए हैं अदर्स कूलर 2 साल गारंटी के। इस बार मैं आपके लिए लेके आया 5 साल गारंटी का कूलर। 5 साल की गारंटी? जी जी, 5 साल कूलर पे 5 साल की जी, 5 वारंटी? साल की गारंटी। भाई साहब। गोदरेज ने धूम मचा रखी है, 5 साल की गारंटी मिलेगी आपको। भाई 5 साल की गारंटी मिलने वाली है। देखिए कंडीशन आपके सामने में आइस चैम्बर के साथ है, बर्फ भी डालो, बर्फ का भी मजा लो भाई, क्या और बात है, कूलर का भी मजबूत, मजा पूरा- लो। पूरा पूरा मजबूत मजबूत रहने वाला है, पूरी फर्स्ट क्वालिटी के अंदर है, प्लास्टिक के अंदर है, ना खराब होने वाला है ना कुछ होने वाला है। कोई भी सालों साल चलने वाला जी, जी, कूलर जी, आ चुका है। 5 साल वारंटी। 5 साल की तो गारंटी मैं ही दे रहा हूँ। कभी भी आपने सुना नहीं होगा किसी कूलर में 5 साल की वारंटी मिलती है। क्या बात है। इसमें साइज, ब्रांड के अंदर साइज भी हमारे पास हाँ, है। इसमें बड़े साइज भी हमें अवेलेबल हैं सारे के सारे, छोटे साइज भी इसमें अवेलेबल हैं। अवेलेबल है। इसके अलावा बाकी कूलर भी है, वो भी दिखाएं बाकी सर। हैं, ये अकीवा के कूलर हैं। देखिए अगेन ये 150 लीटर के कूलर हैं। इन्होंने तूफान मचा रखा है, पहले भी मैंने आपको बताया था, अब फिर रिपीट करूंगा। इन्होंने बड़ी धूम मचा रखी है मार्केट के अंदर। अच्छा, इस पे भी हमारी 1 साल की वारंटी? इसमें 2 साल की वारंटी। 2 साल की होम वारंटी सर्विस है ये भी। क्या बात है। और ये भी होम सर्विस था, ये भी होम सर्विस है। होम सर्विस यानी कि लेके कहीं भागने की जरूरत नहीं है। बिल्कुल नहीं, घर के अंदर आपको कोई सर्विस समस्या आती है कल को तो घर बैठे से मैं आपको एक ऑफर और बता रहा हूँ, अगर 72 घंटे के अंदर इसकी सर्विस नहीं होती तो बदल के नया पीस दे दूंगा तुरंत। इससे बड़ी 72 कोई घंटे के बात अंदर नहीं होती तो नहीं होती। क्या बात है यार, ऐसी तो कमिटमेंट कोई नहीं करता। बिल्कुल। तो भाई आप देखिए और- इसमें साइज भी अवेलेबल है हमारे पास। बिल्कुल बिल्कुल, सारे अवेलेबल बड़े बड़े मिलेंगे साइज भी आपको। अवेलेबल है, ऐसे मिल जाएंगे, मिलने वाला है आपको। ये कितने लीटर में होगा ये हमारा? 125 लीटर का, आपको लगेगा नहीं कि 125 लीटर का है, बिल्कुल से क्योंकि एग्जैक्ट साइज के अंदर है ये। अच्छा, ठीक है, ये आपको 110 का मिलने वाला है, ये वाला 115 लीटर का मिलने वाला है, ये 100 लीटर का मिलने वाला है, अच्छा, ये आपको मिलने वाला है 80 लीटर के अंदर,
ये 55 लीटर के अंदर मिलने वाला है आप छोटे बड़े और ये सारे तूफान आपके सामने फिर आ गया भाई है साहब ये देखिए 200 लीटर का कूलर जो last 200 time लीटर का कूलर जी भाई इसकी मजबूती तो हमने हर वीडियो में चेक करा वही कूलर है ना हमारा वही कूलर है जिसमें मैंने आज दो बंदे बैठाए हैं। ट्रेंड पे है ये कूलर है ना, इसको चाहे आप हॉल में लगा लो चाहे आप कंपनी में लगा लो कहीं भी लगा लो हर जगह काम वर्क करेगा ना। बिल्कुल। ऐसे बड़े बड़े वेयर हाउसेस में भी काम करने वाला पूरा वेयर हाउस अकेला कवर कर पूरा देता है, पूरा कवर कर लेता है। देखो क्या अभी भी एसी चलाने की हमें जरूरत नहीं पड़ रही है क्योंकि इसने एकदम ठंडा बना रखा है। चिल्ड कर रखा है बिल्कुल है ना जी। बाकी आप देखेंगे तो यहाँ पे बाकी कैटेगरीज भी है सर। वॉशिंग मशीन वगैरह पे डील देंगे सर क्या क्या है? जी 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 वॉशिंग मशीन आपको मिलेगी ये देखो एक तो 8 किलो की मिल जाएगी आपको बहुत ही सस्ते रेटों में देने जा रहा हूँ सिर्फ 7,500 रुपये में 8 किलो की मशीन 7,500 5 साल गारंटी के साथ। भाई क्या बात है 5 साल गारंटी भी मिलने वाली है। ये आपको वर्लपूल मिलने वाला है, ट्रायोन मिलने वाला है, लॉयड मिलने वाला है, एलजी मिलने वाला है, रिपीट एलजी मिलने वाला है, गोदरेज मिलने वाला है, सैमसंग मिलने वाला है, फिर आपको वोल्टास मिलने वाला है। फिर वोल्टास देखिए आप पूरा का बड़े पूरा size पहाड़ के आ गया है अंदर 14 केजी का 14 किलो का जी भाई वो भी देखिए टफन ग्लास के अंदर टफन है। गिलास के अंदर। भाई ये सारे मिलने वाले टॉप लोड चाहिए टॉप लोड भी टॉप आपको मिल लोड चाहिए जाएगा। टॉप लोड मिलेगी सारा हर चीज अवेलेबल है इस टाइम आपके लिए। डबल डोर फ्रीजेस चाहिए वो पूरा स्टॉक भाई लगा ये हुआ डबल है। डोर की फ्रीजेस वगैरह भी दिखाते हैं। ये देखिए भाई ये फ्रीज ने तो भाई अलग ही चीज है जो मैंने सर लास्ट हमेशा टाइम भी दिखाते बताया था ये आपने को जैसे हमने मिल्क हाथ में ले रखा और नीचे से पुश करेंगे हम बटन को तो ये फ्रिज खुल जाता है ऑलरेडी। हैं। देखिए ये भी इस तरीके से ये फ्रिज खुल जाता है और अंदर से आप देख सकते हैं पूरा पूरा ये फिल रहता है जी। बस पुश करो और बस ऑटोमेटिक खुल जाएगा ना? ऑटोमेटिक खुल जाएगा ये फ्रिज। क्या बात है भाई इस फिर तरीके से खुलने आप वाला इसके है। बाद ये आ जाएंगे वर्लपूल मिल जाएगा आपको, लिबियर मिल जाएगा डबल डोर के अंदर आपको, वर्लपूल मिल जाएगा भाई ग्लास के अंदर ग्लास proper के है ना? अंदर प्योर ग्लास के अंदर है ये। ये देखिए फिर वोल्टास मिल जाएगा आपको डबल के अंदर, फिर एलजी मिल जाएगा आपको प्रॉपर एलजी भाई फिर सारे मिलेगा सील्ड पैक है, जी, देख पा जी, जी, सारे के जी। सारे सील्ड पैक है आप और ये आपको मिल जाएगा सैमसंग मिल जाएगा, फिर वर्लपूल मिल जाएगा हायर है आपको, हायर मिल जाएगा, लिबियर आ जाएगा, फिर वर्लपूल आ जाएगा आपका। बड़े बड़े साइज अवेलेबल है बड़े सारे बड़े मिल आप आगे आ जाइए और बड़े दिखाता हूँ मैं आपको साइजेस। ये देखिए ये देखिए ये आपको मिलने वाला है, देख लीजिए आप साइज भाई लीटर देख लो 330 लीटर का है। 330 लीटर है और बड़ा चाहिए तो 600 लीटर के भी पीछे अवेलेबल है। 600 600 लीटर के अवेलेबल जी। है हमारे पास। तो इसके अलावा सारे अप्लायंसेस वगैरह सब मिल जाएंगे, टीवी भी मिल जाएगी। टीवी की क्या डील है? एलईडी में बहुत अच्छी डील चल रही है इस टाइम पे। मैंने जैसे आपको बताया 9,500 रुपये में मैं आपको 32 इंची की एलईडी दे दूंगा, गूगल एलईडी है। ओके बाकी सारे साइज यहाँ पे लगे हुए हैं जी। सभी की रेट की इंक्वायरी कर सकते हैं। कॉल पे नंबर स्क्रीन पे शो कर रहा है उस पर कॉल कीजिए, सारी इंक्वायरी मिलेगी। एक बार फिर भी जाते जाते मैं आपको पूरा वेयर हाउस का एक बार टूर करा देता हूँ। सारे ब्रांड अवेलेबल है हमारे ये पास। टोटल अवेलेबल है आपके पास। ये बीपीएल मिलने वाला है, हायर मिलने वाला है आपको, प्रॉपर लाइन लगी हुई है। ये हायर लगने वाला है, विंडो आपको मिल जाएगा, ये आपको हाइसेंस मिल जाएगा, ये आपको सैमसंग के फ्रिज मिल जाएंगे, वोल्टास मिल जाएगा, फिर रिपीट हिताची मिल जाएगा आपको, ये फिर आपको गोदरेज मिलने वाला है, ये सारा का सारा, ये फिर वोल्टास लगा हुआ है, ये फ्रिजेस लगे हुए हैं भाई ऑलरेडी। सारे डील इस वीडियो के अंदर हमने और दिया ये है। आपको वोल्टास फिर से बढ़िया। वोल्टास दबा के वोल्टास। तो ये सारी डील को ग्रैब करने के लिए कैसे ऑर्डर करें, कैसे आप तक पहुंचे, कैसे आप इससे जुड़े? सर? बहुत आसान तरीका है एकदम से। हमारा नंबर हमेशा खाली रहते हैं जो हमने कर रखे हैं, आप उस पर कॉल कर सकते हैं, हमसे लोकेशन मंगा सकते हैं और इजीली आ सकते हैं। और जो भी बहन भाई नहीं आ सकते हैं वो हमें लोकेशन भेज देते हैं, हम यहाँ से पोर्टर से करवा के भिजवा देते हैं। बाकी डिलीवरी ऑल ओवर ऑल इंडिया के अंदर डिलीवरी है। अभी आप ही के माध्यम से अभी मुंबई भी मेरा माल जा रहा है ऑलरेडी, लखनऊ मेरा माल जा रहा है, आपका एमपी के अंदर जा रहा है माल, सब जगह मेरा माल ऑलरेडी जा रहा है। क्या बात। तो ऐसे ही दोस्तों अपने वीडियो को प्यार दिखाते रहिए, कमेंट लाइक शेयर फॉलो करते रहिए, अपना ऑर्डर बनाते रहिए। आपको चीज़ बढ़िया और क्वालिटी वाली चीज़ है, वो भी ब्रांड की ओरिजिनल, आपको गारंटी वाला माल, आपको जीएसटी बिल वाला माल सारा मिलने वाला है। कैसे लगी वीडियो लाइक शेयर फॉलो कमेंट करके जरूर बताओ और ऐसी नई अमेजिंग वीडियो के लिए चैनल को फॉलो और सब्सक्राइब जरूर कर लें।